सभी को मेरा प्रणाम। रासा आयुर्वेदा इंडिया में आपका स्वागत है। आज मैं फ्रेंड्स आपसे शेयर करूंगी काढ़ा बनाने की रेसिपी कि कैसे आप काढ़े से अपनी इम्यूनिटी को स्ट्रॉन्ग कर सकते हैं, अपनी रोग प्रतिरोधक क्षमता को। ये काढ़ा मदद करेगा आपकी खांसी जुकाम से लड़ने में और आपकी क्षमता को बढ़ाएगा। ये जैसे कि बुखार है, गले में खराश है, ज़ुकाम है, इस काढ़े को अगर आप रोज़ पिएंगे तो आपके गले और जुकाम में होने वाली परेशानी आसानी से ठीक हो जाएगी। और यदि आप अपने आप को इस महामारी जो कि कोरोना है इससे बचाना चाहते हैं तो इसका सेवन दिन में 2 से 3 बार करें। यकीन मानिए ये काढ़ा ऐसे कोरोना वायरस जैसे खतरों को बहुत हद तक कम कर सकता है। इससे ज़ुकाम, खांसी, बहुत बीमारियां ऐसी हैं जो एकदम चली जाएंगी, लेकिन इसका रेगुलर सेवन करने से। इसमें विरोधी गुण और एंटीऑक्सीडेंट्स गुण पाए जाते हैं। यह गले को भिगोकर खांसी को दूर कर देता है। काढ़ा खांसी, जुकाम और बुखार के उपचार के अलावा पथरी के इलाज में भी बहुत प्रभावशाली है। अगर आप इसका 6 महीने तक नियमित रूप से सेवन करें तो यह आपका इम्यूनिटी लेवल, रोग प्रतिरोधक क्षमता को भी बढ़ा सकता है। एंटीऑक्सीडेंट्स का ये भरपूर स्रोत है। तो आइए मैं शेयर करती हूँ इसमें मैंने क्या क्या यूज़ किया है। वैसे आपको दिख ही रहा होगा स्क्रीन पर कि क्या क्या इसमें है। देखिए, ये हैं तुलसी के पत्ते, तुलसी के पत्ते डाले हैं। ये हैं तुलसी लीव्स, तुलसी के पत्ते। ये है जिंजर यानी अदरक। ये है दालचीनी यानी सिनेमम। ये है अदरक का पाउडर, जिंजर पाउडर, सौंठ, उसको हिंदी में सौंठ बोलते हैं। और ये दालचीनी का पाउडर है। आप दोनों में से एक चीज़ यूज़ कर सकते हैं। ये है गिलोय, ड्राइड गिलोय। गिलोय को हम इंग्लिश में कहते हैं तिनोस्पारा। ये है तिनोस्पारा, ड्राइड तिनोस्पारा। दिस इज़ तेज पत्ता, बे लीफ। ये है सफ़ेद मिर्च, वाइट पेपर। दिस इज़ जीरा। ये है लौंग, क्लोव्स। ये हल्दी है, टर्मरिक पाउडर। ये है मुलेटी, लिकोराइज। ये है अजवाइन, कारावे। ये है नटमेग यानी जायफल। ये है काली मिर्च यानी ब्लैक पेपर। ये है कार्डमम यानी इलायची, छोटी हरी इलायची। ये है बड़ी इलायची, बिग इलायची, बिग कार्डमम। ये है सौंफ यानी कि एनीज। ये है मेथी सीड्स, मेथी सीड्स हैं, फेनुग्रिक सीड्स। इन सब से मिलाकर आज हम एक काढ़ा बनाएंगे जो कि हमारी इम्यूनिटी लेवल्स को बहुत बूस्ट अप करेगा और वो हमें शक्ति देगा महामारी से लड़ने की। किसी भी तरह का खांसी जुकाम हो, हम इसको आराम से ले सकते हैं। ठीक है, अभी मैं क्या करूँगी, मैं ये सारे ड्राइड जो मसाले हैं इनको हल्का हल्का क्रश कर लूँगी। ठीक है, मैं जायफल का सिर्फ आधा पार्ट लूँगी क्योंकि ये बहुत ज़्यादा है। और ये काढ़ा जो है वो चार लोगों के लिए बन रहा है, फॉर 4 पीपल। तो मैं इस जायफल को आधा कर दूंगी और गिलोय भी मैं इनमें से 2 स्टिक्स हटा दूंगी। मैंने वीडियो के रेफरेंस के लिए ज़्यादा रखा था कि आपको समझ आ जाए। ठीक है, मैंने ये भी 2 हटाने हैं। अदरक और दालचीनी जस्ट टू शो यू मैंने रखी थी साबुत। ये पाउडर है घर का ही पिसा हुआ। ठीक है, नहीं तो अगर आपको नहीं मिल रहा तो आप साबुत लेके भी पीस सकते हैं इसको। ठीक है, ये है 15 से 20 तुलसी की पत्ती। ओके, अभी ये सब क्वांटिटी मैं 4 जनों के लिए बना रही हूँ। और मैं यूजुअली क्या करती हूँ, सुबह बना देती हूँ काढ़ा और उसको हॉट जार में रख देती हूँ। और आप हर 3 घंटे बाद या 4 घंटे बाद उसका आधा आधा कप ही सेवन कीजिए। 20 ml 25 ml बस, दैट इज़ इनफ। 20 से 25 ml आप उसको सेवन कीजिए और वो आपको बहुत हेल्प करेगा, मेरा यकीन मानिए। आप पीकर देखिए एक दिन, बहुत हेल्प करेगा। इसमें हम शहद और नींबू भी ऐड करेंगे। जब ये सब तैयार हो जाएगा इसका पाउडर, इसमें हम शहद और नींबू भी ऐड करेंगे। देखिए, अभी मैंने ये जायफल आधा कर दिया है। मुलेठी भी इसमें 3 पीस रखे थे, ये 3 रखे हुए थे, मैंने 2 हटा दिए हैं। और एक मुलेठी की डंडी को मैंने पूरा क्रश कर दिया है। ये गिलोय भी मैंने तोड़ दिया है मूसली से। अब मैं इनको मिक्सी में ड्राई ग्राइंड करूँगी। देखिए, ये मैंने ग्राइंड कर दिया है। ये पिसने के बाद ऐसा दिखेगा।
मैंने सारे ड्राई मसाले लेके उनको ग्राइंड कर दिया है, मिक्सी में पीस दिया है, और ये ऐसा दिखेगा आपको। अभी मैं इसको पानी में डालूंगी, 1 लीटर पानी में मैं इसको डालूंगी, और जब वो 750 ml रह जाएगा, 750 ml, तो मैं उसको ढककर बंद कर दूंगी। मतलब ढककर ही उबालना है इसको आपने। 1 लीटर पानी में इसको डालना है, सिम गैस पर रख दीजिए ढककर, और जब वो 750 ml रह जाएगा तो उसकी गैस को आप बंद कर दीजिए। ठीक है, देखिए मैंने ये पानी में डाल दिया है। अभी मैं इसमें तुलसा डाल रही हूँ, और ये जायफल भी, ये डाल दिया, तेज पत्ता भी डाल दिया, बे लीफ ऑल्सो आई हैव एडेड तुलसी एंड बे लीफ एंड द पाउडर विच आई ग्राइंड इट, and it will boil till it remains 750 ml. I'll cover it up, sim the gas, and then we'll wait till it comes 750 ml. फ्रेंड्स, अभी हम इसमें ये लेमन डालेंगे, 1 नींबू डालेंगे, और इसमें करीबन 3 बड़े चम्मच शहद के डालेंगे। ठीक है, जिससे इसका थोड़ा सा जो कसैलापन है वो दूर हो जाएगा और वो टेस्टी लगेगा। ये देखिए दोस्तों, ये पूरा बॉयल हो चुका है अच्छे से, और ये खदक रहा है। मैं इसे 5 मिनट और बॉयल करूँगी, उसके बाद मैं इसको छान दूँगी। देखिए ये पूरी तरह बन चुका है। अभी मैं इसको छान रही हूँ। देखिए फ्रेंड्स, मैंने ये छान लिया है। अब मैं इसमें ये पूरा 1 चम्मच भर के, बड़ा चम्मच है ये, शहद डालूँगी। ये मैंने 1 चम्मच ऐड किया है, अभी ये दूसरा चम्मच ऐड हो रहा है। ठीक है, 3 टेबल स्पून्स मैंने इसमें शहद डाल दिया है, जो इसके टेस्ट को भी एनहांस करेगा और आपकी इम्यूनिटी पावर को भी बढ़ाएगा, क्योंकि शहद अपने आप में ही बहुत बहुत लाभदायक है आपके शरीर के लिए। अब इसमें मैं ये नींबू डालूँगी। ठीक है, मैं इसमें करीबन डेढ़ नींबू के आसपास डालूंगी, 1.5 लेमन। आई हैव एडेड हनी, आई एम एडिंग लेमन नाउ, 1.5। इट डिपेंड्स ऑन योर टेस्ट, हाउ मच यू वांट। इट विल टेस्ट वेरी नाइस एज इफ यू आर ड्रिंकिंग सम लेमन वाटर। सी, ये डाला मैंने, और आपको मैं अभी भी बोल रही हूँ, आपको ये दिन में 2 से 3 बार लेना है, 25 ml के आसपास, मतलब आधा कप 2 से 3 बार। बिल्कुल घबराएं ना इस बीमारी से, क्योंकि घबराने से ज़्यादा बीमारी करीब आएगी। घबराने से अच्छा है आप इसके लिए प्रिकॉशंस लें। और ये काढ़ा मैंने अभी बनाया है, और रात तक मेरा ये काढ़ा चलेगा। इसको मैं स्टोर कर लूँगी, स्टोर करके और मैं इसको रख दूँगी जार में। देखिए इस जार में मैं इसको रखूँगी, इस जार में रख के, और ये मेरा रात तक चलेगा। हर 2-2.5 घंटे में, 3 घंटे में मैं इसको पी लूँगी। घर में सबको पिला दूँगी, जितने भी लोग हैं सबको पिलाइए। एंड फ्रेंड्स, इट टेस्ट ऑसम। अगर आपको इसमें शहद कम लग रहा है, आप शहद मिला लीजिए। अगर आपके पास शहद नहीं है, आप इसमें गुड़ मिला लीजिए। अगर गुड़ नहीं है, आप इसमें बताशे मिला लीजिए। आप कुछ भी मिला सकते हैं, बताशे, गुड़, शहद। मैं शहद इसलिए मिलाती हूँ क्योंकि शहद और नींबू को कॉम्बिनेशन हेल्थ के लिए बहुत अच्छा है। आपकी पाचन क्रिया को बढ़ाता है, इम्यूनिटी बूस्ट करता है, लीवर से जो टॉक्सिन्स होते हैं उनको रिमूव करता है, आपकी पूरी बॉडी डिटॉक्सिफाई हो जाती है। ये देखिए, देखिए। और फ्रेंड्स, एक रिक्वेस्ट और है, अगर आप तुलसा जी को तोड़ते हैं काढ़े के लिए या किसी भी रूप में भगवान विष्णु को अर्पण करने के लिए, तो तुलसी जी को 1-1 पत्ती करके तोड़ें, बंच में ना तोड़ें कि आपने इकट्ठा उनको प्लक कर लिया। सिंगल सिंगल लीफ करके उनको तोड़िए प्लीज़ तुलसा जी को। और हो सके तो पहले प्रार्थना करें कि मैं आपको विष्णु जी को अर्पित करने के लिए, या मैं अपनी बीमारी को दूर करने के लिए आपका सेवन कर रही हूँ, तो इसलिए माँ आप मेरे अंदर प्रवेश कीजिए। ठीक है, अगर कुछ भी क्वेरी हो तो प्लीज़ पूछिएगा। ये नींबू के बीज आप छान सकते हैं। कुछ भी क्वेरी है तो आप प्लीज़ पूछिएगा। और मैं ईश्वर से प्रार्थना करती हूँ कि पूरे जगत में जल्द से जल्द हम इस बीमारी से निजात पाएँ। आप लोग भी सभी अपने घर में बैठे रहें, सुरक्षित रहें, और यही प्रार्थना करें कि सब धीरे धीरे करके बिल्कुल पहले जैसे नॉर्मल हो जाए। सर्वे भवन्तु सुखिनः, सर्वे सन्तु निरामया,
सर्वे भद्राणि पश्यन्तु माँ कश्चित् दुःखात् भवेत्। नमस्ते फ्रेंड्स, आप सभी को मेरा सादर प्रणाम।